मैं तो मीशो से इसको बस ऑर्डर करने ही वाली थी और तभी मुझे याद आया कि मेरे पास तो इतना सारा सामान रखा हुआ है और खुद क्राफ्टर होके मैं ऐसी चीजें ऑनलाइन मंगाऊंगी तो मेरी मम्मी तो मुझे बिल्कुल नहीं छोड़ेंगी। ऐसे इमेज देख के तो आप समझ गए होंगे कि वो क्या चीज है। हाँ जी, आज पहली बार बना रही हूँ मैं फ्रिज मैग्नेट। तो मैंने बस इनको वीडियोस और फोटोज में ही देखा है, लेकिन रियलिटी में कभी नहीं बनाया है। और ये छोटी छोटी कुल्फी बनाने में तो काफी ज्यादा मजा आ रहा था। इसकी प्लेट के लिए मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड को सर्कल की शेप में कट कर दिया और फेविकॉल की हेल्प से मैं अपनी छोटी सी क्यूट सी कुल्फी को इसके ऊपर चिपका देंगे। चलो अब इसी बात पे अपना फेवरेट फूड कमेंट कर दो। मुझे तो गर्मियों में आइसक्रीम और कुल्फीज खाना बहुत ज्यादा पसंद है, तो मैंने अपनी कुल्फीज में कलर करना स्टार्ट कर दिया है और देखो ये कितने ज्यादा रियलिस्टिक लग रही है। प्लेट को मैं रेड कलर का बना रही हूँ ताकि हमारी येलो कुल्फी अच्छे से हाईलाइट हो। अब इस कुल्फी की